नमस्कार दोस्त, हम डॉक्टर मुरध्वज आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आइए आज हम बात करेंगे कि 1000 रोग को निदान करेगी मात्र एक दवा, और कौन सी दवा है और कौन सा, इसकी जानकारी दूंगा। तो किसी आदमी को, किसी औरत को, किसी बच्चे को और किसी बुढ़े को कोई बीमारी हो, कोई बीमारी क्यों न हो, जब पहली शुरुआत होता हो, जैसे कि सर्दी हो गया, जुखाम हो गया, खांसी हो गया, पेट में दर्द हो गया, इचिंग हो गया, पेशाब में जलन हो गया, यानी कोई बीमारी हो, तो आपकी संभावना हो रहा हो कि हमको ये बीमारी हो रही है, या आपको मालूम चल रहा है कि हमें जुखाम होगा या छींके आती है, इस तरह की कई समस्याएं हैं। यानी 1000 रोग से ज़्यादा रोग तक ये मेडिसिन ठीक करेगी। यह और अपने को शरीर के अंदर कोई रोग हो उसको तुरंत जड़ से मिटाती है। तो आप एकोनाइट क्यू यानी एकोनाइट मदर टीचर लेना है, और आपको कोई बीमारी शुरुआत हो गई, सर्दी, जुखाम, खांसी, नज़ला, यानी कोई बीमारी हो, वो शुरुआत हो गई, तो एकोनाइट मदर टीचर को तुरंत 2-2 घंटे पर 2-2 बूंद लीजिए, आपको तुरंत जड़ से मिटा देगी। ये एकोनाइट बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत कारगर मेडिसिन है। ये हर रोग को जड़ से मिटाती है, लेकिन जब रोग पुरान हो जाता है, यानी 12 घंटे के बाद हो जाता है, तो इस पर कोई काम नहीं करेगी। 12 घंटे बाद या 24 घंटा बाद हो गया तो उन लोगों को अलग अलग दवाइयाँ, अलग अलग रोग का अलग अलग दवाइयाँ होंगी। लेकिन जब पहले रोग शुरुआत हो रही हो, अपने के कोई रोग हो, आपको मालूम चल गया कि हमको ये रोग हो रहा है, जैसे ठंडा बियर पी लिए, जैसे ठंडा पानी पी लिए, चाहे बिना टाइम का खाना खा लिए, आपको अनुभव हो गया कि हमको जुखाम होगा, हमको खांसी होगी, हमको एलर्जी होगी, तो तुरंत एकोनाइट मदर टीचर लीजिए, आप तुरंत ठीक हो जाइएगा। मेरा 70% गारंटी है। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि हर रोग का निवारण एकोनाइट करती है। हम अपने डिस्पेंसरी पर हर आदमी को जब शुरुआत रहती है तो पहले एकोनाइट का प्रयोग करता हूँ और देता हूँ, इससे 70% रिजल्ट मिलती है। तो आइए वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि अगला वीडियो आपको आसानी से